मनी प्लांट सभी लोग जानते हैं पैसा आता है जी। अब मनी प्लांट बोल दिया रखने के लिए तो बड़े बड़े पत्तों वाला मनी प्लांट आ गया, बिल्कुल पैसे सारे लेके चला जाएगा आपके। अच्छा। आपके पैसे बीमारियों में खर्च करा देगा। अगर आपके पास मनी प्लांट है क्योंकि किसी एस्ट्रोलॉजर ने या किसी ने आपको बताया, आपने किसी पॉडकास्ट में सुन लिया, बट अगर वो बड़े पत्ते चौड़े पत्ते वाला मनी प्लांट है उसको तुरंत काट दीजिए अपने घर से। अच्छा। वो आपके घर से सारी लक्ष्मी लेके चला जाता है।